हेलो फ्रेंड, प्यारे दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन भट्टा, जौनपुर। मोबाइल नंबर 91 40 48 21 04 99 35 67 37 44 93 365 24 24 4। आज हम लोग र्यूम ड्रॉप्स, एक्यूट एंड क्रॉनिक माइल्जिया, लुम्बैगो। माइल्जिया माने मस्कुलर पेन, लुम्बैगो माने कमर दर्द, र्यूमेटिक डायथिसिस, सीट बात का रोग। आफ्टर इफेक्ट्स ऑफ ड्रेंचिंग स्प्रेन्स, मसल पुल होने से जो दर्द होता है। ओवर स्ट्रेनिंग, ज़्यादा बोझा उठाने से। 5 किलो से ज़्यादा बोझा कभी नहीं उठाना चाहिए। 5 किलो से कम 2 किलो, 3 किलो, 4 किलो। बैक पेन्स, पीठ के दर्द के लिए लुम्बैगो। कमर दर्द, अननोन जेनेसिस, किडनी में सूजन, स्टोन बनने से भी कमर में दर्द होने लगता है। ग्रोइंग पेन्स इन मसल्स एंड बोन्स, ज़्यादा लैपटॉप चलाने से भी पीठ में, कमर में दर्द बहुत ज़्यादा होता है। या कोल्ड वेदर, हॉट वेदर, कोल्ड ड्रिंक, फ्रिज वाटर, बर्फ़ का पानी, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, ठंडा आइटम, दही खाने से दर्द बढ़ जाता है। साइटिका फ्रॉम गेटिंग वेट, फ्रॉम सिटिंग ऑन कोल्ड सीट, ठंडे पत्थर पे बैठने से भी दर्द बढ़ जाता है, या सोने से। सप्रेस परस्पिरेशन, ज़्यादा पसीना दब जाने से, अंग्रेजी दवा की वजह से भी दर्द बढ़ जाता है। क्रॉनिक आर्टिकुलर र्यूमेटिज्म, जोड़ में भी दर्द होने लगता है पुराना। पेशाब में गड़बड़ी की वजह से, स्टोन बनने से, पथरी बनने से, पेशाब में बालू के कण आने से, लाल प्रोटीन, कैल्शियम, फॉस्फेट ज़्यादा आने से भी कमर में दर्द होने लगता है। या ज़्यादा नाइटफॉल, ज़्यादा सेक्स करने से भी पीठ में, कमर में, जोड़ों में दर्द बढ़ जाता है। तो कंधे पे स्पॉन्डिलाइटिस, जो गर्दन में दर्द होने लगता है, सब पट्टा कुत्ते की तरह से पट्टा बांधे रहते हैं, उससे विशेष फ़ायदा नहीं होता। ज़्यादातर दर्द कोल्ड, हॉट वेदर, बुखार के आने से, ओवर एक्सर्शन से दर्द बढ़ना चालू हो जाता है। सैक्रोइलियक आर्थराइटिस, हिप में, कमर में दर्द, जोड़ों में दर्द। स्पॉन्डिलोसिस, स्पॉन्डिलाइटिस, स्पॉन्डिला आर्थराइटिस में बहुत अच्छा फ़ायदा हो जाता है। र्यूमेटिक एचेस, मसल्स, आर्टिकुलेशन, लिगामेंट, ग्रोइंग वर्स विथ चेंज ऑफ टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, बहुत जल्दी फ़ायदा होता है आर-अलेविन लेने से। इसके लिए बारबेरिस 30 या 200 कैलकेरिया फास्ट, 30 या 6 या 200। कैल्शियम D6 डलका मारा, नमी वाले जगह रहने से, ठंडे प्लेस पे दर्द बढ़ जाता है। नक्सवम का 200, लैट्रिन न होने से, कॉन्स्टिपेशन होने से, बार बार लैट्रिन जाने से भी दर्द बढ़ जाता है।
लैट्रिन न होने से कॉन्स्टिपेशन कफ की वजह से। रोडेंड्रॉन 200 आंधी तूफान के वजह से भी दर्द बढ़ जाता है। रस्टाक्स 200 भीगने से, ठंडे पानी से नहाने से, रेनी वाटर में ज़्यादा भीगने से भी दर्द बढ़ जाता है। इसके लिए ब्राइनिया 200, रस्टाक्स 200, कोलोसिन 200 सबसे अच्छी दवा है। डायस्कोरिया 30 या 200 बदल बदल के आधे आधे घंटे से एक बार ब्राइनिया 200 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में ले लें। फिर आधे घंटे के बाद रस्टाक्स 200, फिर डायस्कोरिया 30 या 200 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में लेने से। फिर कोलोसिन 200 इनमें फाइलम झुनझुनी के लिए, ज़्यादा सुन्न हो हाथ पैर में, सिमसिफ्यूगा 30 या 200 बारी बारी से लेने से आधे आधे घंटे पे। कमर दर्द, पीठ दर्द, स्पॉन्डिलाइटिस, हिप में पेन, गर्दन में दर्द, बुखार, खांसी, सर्दी, जाड़ा में बहुत जल्दी, सिर में दर्द में बहुत जल्दी आराम हो जाता है। इसमें चाइना क730 भी बहुत अच्छी दवा है। अगर बुखार की वजह से सिर में दर्द, बदन में दर्द, जाड़ा है, चाइना क730 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में ले लें। फिर आधे घंटे के बाद रस्टाक्स 200, ब्राइनिया 200। यूक्टोरियम पर बदन में दर्द बहुत ज़्यादा होने पे, अनबियरेबल पेन में यूक्टोरियम परफोरेटम 30 और डायस्कोरिया 30 लेने से इमीडिएट फ़ायदा हो जाता है। हाइपेरिकम 30 या 200 सीढ़ी पर से गिरने से या वैसे भी कमर में दर्द होने से बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा खांसी, सर्दी, बुखार, जाड़ा में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। इसके अलावा नेफाइलम 200 झुनझुनी में, सिमसिफ्यूगा 30 जो सुन्न हो जाता है हाथ पैर, इसके लिए भी बहुत अच्छी दवा है। कास्टिकम 200 जब 1000 नंबर जोड़ों में ज़्यादा दर्द है तो उसमें कास्टिकम 30 या 200 या 1000 नंबर 5 बूंद 1 गिलास बॉयल गुनगुना पानी में 30 या 200 आधे आधे घंटे पे लें। और 1000 नंबर की दवा वीकली रात में खाने के बाद 10-10 मिनट 5 बूंद 1 गिलास बॉयल गुनगुना पानी में लेने से भी बहुत अच्छा फ़ायदा है। ज़्यादा अनबियरेबल अगर दर्द है तो बैगन लंबा वाला 1 इंच डंडी के तरफ से काट के सरसों के तेल गरम में 1 चुटकी हल्दी डाल के बैगन इसमें डुबो के, कटा हुआ बैगन डंडी वाला, तो उंगली से छू ले। अगर सहने लायक हो जाए तो जहाँ पे ज़्यादा दर्द है, जोड़ों में, पीठ में, कमर में, हिप में, गर्दन में, सब जगह छुआ हुआ। तो एक दिन बुखार अगर है, खांसी आ रही है, जाड़ा है, बुखार, टट्टी, तो एक दिन खाना बंद कर दे, दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला, एक ही दिन में दर्द में 90% फ़ायदा हो जाएगा। 3-4 दिन बैगन से सेकते रहे सरसों के तेल में, तो बहुत जल्दी दर्द में 1 हफ्ते में पूरा 100% रिलीफ हो जाएगा। इसमें कोल्ड ड्रिंक, बर्फ़, आइसक्रीम, ठंडा पानी, फ्रिज का पानी, बर्फ़ वाला पानी बिल्कुल न पिए। रोडेंड्रॉन 200 में आंधी तूफान वाले मौसम में
रोडेंड्रान 200 बहुत अच्छा काम करती है। पेन इन द लाइन्स, जंघे में दर्द, especially when trying to get a painful rigidity of the neck and dorsal muscles. Neuralgic pains, painful, rigid, distorted and weak articulation में बहुत अच्छा फ़ायदा होता है रोडेंड्रान 200 या 1000 नंबर। इसी तरह से रस्टास 200 जोड़ों में दर्द, डिसलोकेशन ऑफ लिम्ब, feels as if crushed, consequences of drenching or suppressed sweating, symptoms grow worse at night and when resting, better by motion, by heat, rheumatism of the dorsal muscles, after chills, worse when cold, and in the morning in general great nervousness. Neuralgic rheumatism of the limbs, articulations, weakness of rigidity, shivering in sacral region. The pains grow worse with change of weather and in damp cold weather, proving why rheumatic gouty diathesis, often caused by sitting on cold sea. इस तरह से पूरा जोड़ों में दर्द, बदन में दर्द, खांसी, बुखार के लिए सबसे अच्छी दवा है। 4-5 दवा खाते रहे तो बहुत अच्छा आराम हो जाता है। इसमें R1 रिक्वेट का R1 और R6 बहुत अच्छा काम करता है। र्यूमेटिक पॉलीआर्थराइटिस, R71 इंटरवर्टिब्रल कोलैप्सस, डिस्क followed by sciatica, etc. Administer R71 rather frequently and in alternation. R69 intercostal neuralgia. Additionally R69। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।